छोटी छोटी मगर मोटी बातें। डे 30। इसमें आज हम सीख रहे हैं बेटा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का एक कॉन्सेप्ट। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, इक्वेशन, जनरल इक्वेशन ऑफ सर्कल। व्हाट इज जनरल इक्वेशन? तो देखो जनरल इक्वेशन सर्कल क्या होती है, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस 2gx प्लस 2fy प्लस c इक्वल टू 0। ये अगर सर्कल की जनरल इक्वेशन है तो इसमें जो होता है g और f, तो माइनस जी कॉमा माइनस एफ जो होता है वो होता है सेंटर। वो क्या होता है बेटा? सेंटर। और रेडियस जो होती है सर्कल की वो होती है जी स्क्वायर प्लस एफ स्क्वायर माइनस सी। उम्मीद है समझ में तो नहीं आया होगा। बाय।